अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल रिजिया'स किचन। आज मैं बनाने जा रही हूँ एक टेस्टी चाइनीज़ डिश चिली चिकन। तो चलिए देखते हैं हम कैसे बनाते हैं चिली चिकन। तो मैंने ले लिया है चिकन, जो मैंने बोनलेस चिकन लिए है। तो आप जितना चाहे उतना यूज़ करें। तो पहले मैं ऐड करूँगी ब्लैक सॉल्ट या फिर काला नमक, हाफ चम्मच ऐड करना है। उसके बाद मैं ऐड करूँगी हाफ चम्मच ब्लैक पेपर या फिर काली मिर्च। उसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ अपने टेस्ट के वाइज सॉल्ट। अब मैं ऐड कर रही हूँ लेमन। इसमें अब मैं एक एग ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम ऐड करेंगे 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर या फिर एरारूट, आप जो बोलते हो। क्योंकि मैंने 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है, इसमें मैं 1 चम्मच मैदा यूज़ करूँगी। अच्छे से इसको मिक्स कीजिएगा। तो मैंने इसको 1 घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ दिया था। 1 घंटे बाद मेरा तेल गर्म हो चुका है, जो कि मैंने रिफाइंड ऑयल लिया था। अब मैं इसमें चिकन को फ्राई करूँगी। आपको इसको लो या फिर मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, हाई फ्लेम में नहीं देना। तो देखिए मेरे सारे चिकन फ्राई हो चुके हैं। कढ़ाई लूँगी। कढ़ाई थोड़ा सा गर्म होने के बाद मैं उसमें ऐड करूँगी रिफाइंड ऑयल। और अब मैं इसमें क्या कर रही हूँ, एरारूट में थोड़ा सा मैं पानी मिलाकर रखूँगी। अच्छे से उसको मिक्स कर दीजिए। कढ़ाई में मैं अभी रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। जिस तेल पे मैंने चिकन को फ्राई किया वही तेल यूज़ कर रही हूँ। अब इसमें मैंने जिंजर एंड गार्लिक ऐड किया है। अब मैं इसमें अनियन भी ऐड करूँगी। मैंने थोड़ा इसको मोटे करके काट लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी कैप्सिकम या फिर शिमला मिर्च। अब मैं इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। इसमें अभी मैं ऐड कर रही हूँ 1 चम्मच विनेगर। अब मैंने यूज़ किया 1 चम्मच सोया सॉस। अब मैं इसमें ऐड करूँगी चिली सॉस। आप कितना तीखा खाते हो उसके हिसाब से चिली सॉस ऐड करना आप। अब मैं ऐड करूँगी टमाटो केचप। मैंने इसमें 3 चम्मच टमाटो केचप ऐड किया है। टमाटो केचप से इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है। अब मैं इसमें जो फ्राइड चिकन थे उसको मैंने डाल दिया। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
अब मैंने जो कॉर्नफ्लावर और पानी का घोल बनाया है उसको हम इसमें डालेंगे। क्योंकि ये एक चाइनीज़ डिश है तो इसकी वजह से कैप्सिकम और प्याज पूरा पकेगा नहीं, थोड़ा कच्चा ही रहेगा। तो देखिए मेरा बनके तैयार हो चुका है चिली चिकन। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा एंड न्यू व्यूअर्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बंगाली वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ऐड कर दी है, तो आप चाहे तो जाके बंगाली वीडियो विजिट कर सकती हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।